अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपका भाई मोहम्मद नाज़िम क़ादरी एक बार फिर क़ादरी शिफा खाने से क़ादरी नेटवर्क पर हाजिर है आपकी खिदमत के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ भी होंगे खैर वाफिस से होंगे और मेरे बताए नुस्खों पर अमल करके खुद भी फ़ायदा उठा रहे होंगे, दूसरों को भी फ़ायदा पहुँचा रहे होंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुजारिश है कि आप पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास न्यू नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए, न्यू अपडेट का नोटिफिकेशन पहुंच जाए। बेल आइकन प्रेस कर लें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। आज हम बात करने वाले हैं, दिमाग में ताजगी पैदा करने का नुस्खा लेकर के आए हैं और जो सिफरा को खारिज करता है और तमाम तर बुखारों को, दिमागी बुखार है या बदन के अंदर हरारत वगैरह रहती है या फिर नज़ले से बुखार की शिकायत है या फिर खांसी के ज़रिए से बुखार की शिकायत है या फिर दमे की शिकायत है या सीने के जुमला अमराज में से कोई भी मर्ज आपको है तो आप इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करें। बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही उम्दा नुस्खा है। उम्मीद करता हूं कि आप इंशाअल्लाह तबारक व तआला इससे फ़ायदा उठाएंगे। आइए हम चलते हैं नुस्खे की तरफ। कॉपी और कलम उठाएं और नोट करना शुरू करें। सबसे पहले आपको गुले बनफशा लेना है 250 ग्राम, शक्कर सफ़ेद आपको लेना है 4 किलो, सत लेमू आपको लेना है 8 ग्राम, नतरून पंजाबी आपको लेना है 3 ग्राम। सबसे पहले ये अब किस तरह से बनाएं। सबसे पहले आप गुले बनफशा को रात के वक्त कम से कम 2 लीटर पानी में भिगो दें और सुबह को इसको जोश दें। उसी पानी में इतना जोश दें कि जब वो आधा रह जाए तो उसको उतार लें और उसको कपड़े में छानकर शक्कर सफ़ेद और सतलेमू मिलाकर आग पर फिर दोबारा पकाएं। जब कवाम तैयार हो जाए तो नतरून पंजाबी थोड़े से पानी में मिला करके इसको डाल दें। आप मिला लें, पानी में घोल करके डाल दें और जोश आने पर आग से नीचे उतार लें और डाबी से घोटें। इतना घोटें कि ये बादामी कलर का हो जाए, बादामी रंग का हो जाए, बादाम जैसे रंग का हो जाए। जब इसका रंग बादाम की तरह हो जाए तो ये आपका जो नुस्खा है वो तैयार है मुकम्मल। आप शीशे या चीनी के मुरत्तबान में इसको महफूज रखें। और किस तरह से इस्तेमाल किया जाए तो 25 ग्राम से लेकर के 50 ग्राम तक ये नुस्खा आप सुबह खाली पेट पानी में मिला करके पी सकते हैं। 125 मिलीलीटर पानी में मिला करके आप इसको पिएं। ये नुस्खा आपके कब्ज को दूर करता है, दिमाग में ताजगी पैदा करता है, सिफरा को खारिज करता है, हर किस्म के बुखारों और नज़ला और ज़ुकाम और खांसी, दमा और सीने के दूसरे जुमला अमराज में बहुत ही मुफीद है। उम्मीद कभी है कि आपको ये नुस्खा पसंद आएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला वीडियो शेयर करना ना भूलें और अपने भाई मोहम्मद नाज़िम क़ादरी को इजाज़त दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम।